रोहित जी, आपके लिए शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। हर मोड़ पर मुकाम नहीं होता, हर मोड़ पर मुकाम नहीं होता, दिल के रिश्तों का कोई नाम नहीं होता, दिल के रिश्तों का कोई नाम नहीं होता। चिराग की रोशनी से ढूंढा है आपको, चिराग की रोशनी से ढूंढा है आपको। आप जैसा दोस्त मिलना आसान नहीं होता, आप जैसा दोस्त मिलना आसान नहीं होता। अगर शायरी की एक भी लाइन आपको पसंद आया हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा।